नमस्कार, कैसे हैं आप सब। आई होप कि आप सब अच्छे होंगे। और आज का वीडियो लेकर आई हूँ मैं। छोटे छोटे बच्चे हैं उनकी माँओं के लिए। छोटे छोटे बच्चे होते हैं वो बीमार बहुत होते हैं, और आगे सर्दियाँ आने वाली हैं। सर्दियों में तो ये बहुत बीमार होते हैं, जुकाम हो जाती है, सर्दी हो जाती है, कफ हो जाती है। तो उन कफ वगैरह से बचने के लिए मैं आप लोगों के सामने एक ऐसा नुस्खा लेकर हाजिर हुई हूँ, जिसको अगर आप अपने डेली रूटीन में फॉलो करते हैं तो आपके बच्चे बहुत कम बीमार होंगे। 100 में से 90% ही बीमार होंगे। और कोई बड़ी बीमारी हो तभी आपको डॉक्टर के पास जाना पड़ेगा, नहीं तो आप सर्दी जुकाम नॉर्मली बुखार वगैरह के लिए डॉक्टर के पास आपको नहीं जाना पड़ेगा। तो वो नुस्खा मैं आपको बता देती हूँ कि मुझे कैसे पता चला। मेरी नानी जो है वो, जब हम सब छोटे बच्चे थे या मेरे मामा वगैरह के बच्चे हुए, मैं मेरे नाना के घर में रहती थी, तो उन्होंने वो सब ही हम लोगों पर अप्लाई किया। अब और भी जितने भी छोटे बच्चे हुए उन सबको भी हम लोग वो ही रेमेडीज यूज करते हैं। तो मैंने सोचा मैं आप लोगों के साथ भी शेयर करूँ। तो फर्स्ट ऑफ तो मैं आपको बता देती हूँ कि एक होता है सरसों का तेल। हमारी किचन में सरसों के तेल को अगर हम अपनी डेली रूटीन में अच्छे से यूज कर पाते हैं तो हमारी बहुत सी बीमारियां दूर चली जाती हैं। तो उससे हमें बनाना है एक मसाज ऑयल अपने बच्चों के लिए। मसाज ऑयल कैसे बनेगा कि आप पहले क्या करें, सरसों का तेल ले लें। क्वांटिटी क्या होगी, 100 ml के लगभग आप सरसों का तेल आपने लिया है, ठीक है। तो सरसों का तेल आपको एक पतीले में गर्म कर लेना है। पतीला वो हो जिसमें आपने कभी सब्जी वगैरह नहीं बनाई हो, जिसमें मिर्ची का काम नहीं हुआ हो। उस पतीले में आप उस सरसों के तेल को अच्छे से हीट कर लें। फिर उसके बाद में आप उसमें 1 चम्मच अजवाइन की डाल दें और 8 से 10 कलियां लहसुन की डाल दें। फिर उनको अच्छे से गर्म कर लेना है जब तक कि वो, जैसे हम मसाला भूनते हैं सब्जी में, ऐसे भून ना जाए। फिर गैस ऑफ कर दें और उस ऑयल को ठंडा कर लें। ठंडा करने के बाद में फिर जब भी आप नाइट में आपका बच्चा सोता है उस टाइम पे आप उसकी पैरों के पंजे जो होते हैं उसमें, हाथों की हथेलियों में और चेस्ट के ऊपर उस ऑयल से मसाज करके आप उसको सुलाएं। और दिन में भी जब आप उसको नहला के लाती हैं, नहलाने के बाद में आप उसके पैरों की तलियों में, हाथों के पंजों में, उंगलियों पे ना लगाएं, हथेलियों में यहाँ लगाना है, यहाँ पर और चेस्ट पर उस ऑयल की मसाज करें। और फिर देखिए आपके बच्चे को ठंड नहीं लगेगी, ठंड से वो बहुत ज़्यादा सेफ रहेगा। और सरसों का तेल वही लें आप जिसके ऊपर जिस ब्रांड के ऊपर आपको ज़्यादा ट्रस्ट हो। अगर निकाल के जो सरसों हम लेके आते हैं उस सरसों का निकलवाया हुआ तेल आपको मिल जाता है एकदम ओरिजिनल, तो बहुत अच्छी बात है। अगर वो नहीं मिलता है तो आप ट्रस्टेड ब्रांड का ही लें। सेकेंड थिंग क्या है कि सरसों के तेल का एक फ़ायदा और है, आप जब भी बच्चे को नहलाएं तो यहाँ पर सिर के यहाँ जो होता है ना, तलवा होता है हमारा, तो वहाँ पर बच्चे के हमेशा सरसों के तेल से थोड़ी देर के लिए मसाज करें। उससे क्या होगा, सरसों के तेल में हीट होती है। और हमने अभी अजवाइन और लहसुन का जो मसाज ऑयल बनाया, अजवाइन में भी हीट होती है, लहसुन में भी होती है। तो इन सबसे आपका जो बच्चा है वो ठंड से बचा रहेगा हमेशा। और यहाँ पर आप ऑयल जब उसके अप्लाई करेंगी तो यहाँ से बच्चे को ठंड बहुत लगती है, एक पैरों की और एक हाथों की हथेलियों से ठंड लगती है, एक चेस्ट से लगती है। तो इन सब चीज़ों से आप अगर ऐसे करेंगी जैसे मैंने बताया तो आपके बच्चे को ठंड नहीं लगेगी, उसको कफ की जुकाम की शिकायत कभी नहीं होगी। दूसरी चीज़ क्या है, जब भी आपके बच्चे को अगर जुकाम हो रही हो या फिर इस टाइप का कुछ भी दिक्कत हो रही हो तो आप उसको एक कपूर लेना है। कपूर को कपड़े में बांध करके उसके यहाँ पर आप उसको अटैच कर दें, या तो उसके धागा वगैरह कुछ भी करके आप उसको अटैच करें। कपूर पूजा वाला कपूर लेना है, कपड़ों में डालने वाला कपूर नहीं लेना है, पूजा वाला कपूर लेना है। उसको यहाँ बांध दें। फिर उसकी जुकाम जो है वो धीरे धीरे उसको, उसकी कपूर की स्मेल से उसकी जुकाम जो है वो निकल जाएगी। पूजा का कपूर ही लेना है और उसकी जुकाम जो, उसके नाक जो बंद है वो खुल जाएंगी। और फिर ये जो रेमेडीज़ मैंने बताई ये यूज करते रहे। और एक जन्म घुट्टी जो होती है, जुकाम सर्दी जब भी हो जाए उसको आप, उस पर मेजरमेंट दिया होता है, उसके अकॉर्डिंग आपको गुनगुने पानी में अपने बच्चे को वो घुट्टी दें। फिर वो वोमिट करेगा तो वोमिट से आप घबराएं नहीं, क्योंकि वोमिट के थ्रू उसका जो कफ है, उसकी चेस्ट में जो जम गया है वो कफ उसको, वो अपने कफ को रिलीज कर देगा, जिससे कि आपका बच्चा रिलीफ फील करेगा। और उसको फिर बाद में ठंड जो उसको लग गई थी वो धीरे धीरे उसकी निकल जाएगी। कुछ मोशन के थ्रू निकलेगी आप घुट्टी देंगे तो, और कुछ जो उसने वोमिट किया, वोमिट में उसका कफ निकला, उसके थ्रू उसकी कफ जो है वो निकल जाएगी। तो आज की जो इन्फॉर्मेशन मैंने दी है उसको आप एक बार प्लीज़ ज़रूर अपनी लाइफ में ट्राई करना।
फिर देखना कितना अच्छा इसका इफ़ेक्ट मिलता है। और अगर मेरी ये जो मैंने आपको नुस्खा बताया ये आपको पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। आगे भी ऐसे मेरे नुस्खे जो मैं आपको बताऊं उनसे जुड़े रहने के लिए। और जो नीचे रेड बटन है प्लीज़ उसको ज़रूर प्रेस करना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग, टेक केयर।